गाइस देख सकते हो गाइस, ये मर्सिडीज वाला लॉबीलैंड न्यू ईवोक बाइक है, जो नवा मॉडल का बाइक है, जो पीछे लगा होता है चौड़ा टायर और आगे लगता है नॉर्मल टायर। इसमें हम अलाउबिल आपको फिटिंग करके दिखाने वाला हूँ और रेट भी बताने वाला हूँ सारा चीज़ में। तो एक चीज़ हम आपको बता दूँ कि अगर आप हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कि हमारा एक वीडियो नहीं है, हमारे पास हज़ारों चैनल टायर से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ और काफ़ी इंफॉर्मेशन वीडियो आपको लेके आता हूँ। हर चीज़ की आपको जानकारी देते रहता हूँ। ये बाइक का अलाउबिल फिट कर रहा हूँ, बाकी ऐसे तो टायर के बारे में नॉलेज करता हूँ, आपके बाइक में कौन सा टायर बेस्ट हो, आपके बाइक के लिए माइलेज कैसा हो, आपके बाइक के लिए कौन सा टायर सही है, कौन सा इंजन कराना सही है, कौन सा मोबिल डालना, सारा चीज़ हम आपको डिटेल में बताते हैं। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लो। सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता है और काफ़ी अच्छा वीडियो बना के दूंगा जो कि चलेगा हमेशा अच्छी तरीके से। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है तो टायर से रिलेटेड चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे। इस तरह की जानकारी हम आपको देते रहता हूँ, काफ़ी मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। तो प्लीज़ आप रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक वीडियो पूरा एंड तक देखें, कैसे फिटिंग होता है कैसे नहीं किया जाता है। कभी आप फिटिंग करना चाहते हो तो करा सकते हो, देख सकते हो कैसे सारा बेयरिंग लगा के डिस्क सब कुछ चेंज करके सारा चीज़ अच्छी तरीके से फिटिंग करके हम आपको दिखाऊंगा। काफ़ी मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, पर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।